भाई लोग इस साल मुंबई आना नहीं होगा इससे लग रहा है। मतलब वो कुछ तो अलनुन्नी करके है, उसके वजह से शायद मैं नहीं आएगा। लेकिन मेरे को अभी पता चल रहा है ना, वो इंडियन आइडल में कंटेस्टेंट रहते हैं ना, उनको बोलते थे सब लोग कि आप मुंबई नहीं आ सकते, तब उनको कैसा लगता रहेगा ना, अब मेरे को फील हो रहा है। मतलब मैं बहुत मिस करेगा तुम लोग को। मतलब बारिश में ना ऐसा मैं बहुत पानी डालता था, फिर तुम लोग को कमर तक पानी में चलना पड़ता था, ऑफिस में जाना पड़ता था। फिर ऑफिस में जाओगे मैं वहीं पे भी पानी भर देता था, तो फिर तुम वहीं पे 24 घंटा 48 घंटा वहीं पे। कभी कभी मेरा मूड हो गया मैं ट्रांसफॉर्मर ही जला देता था, बहुत मजा आता था। लेकिन मैं ये सब मिस करेगा अभी। और आप लोग के बच्चे भी स्कूल में बोल रहे हैं ना, वो सांग सांग भोलानाथ पाऊस पडेल का है, उनको बोल दो अभी चुप हो जाओ, नहीं पड़ेगा पाऊस, घसा फाट रहे फालतू में वो।